Everybody, today I will discuss income method to measure national income. We know that three methods are there. First one is income method, or alternate name is distributive share method or factor payment method. Second method is value added method, or product method, or output method. And the third method is expenditure method or disposition method. So today I will discuss the income method, part one. Then in the next video I will discuss its second part. Clear? In case of income method, alternate name, you remember, distributive share method or factor payment method. Okay, step one. First, we calculate NDPFC, net domestic product at factor cost. It is domestic income. Step one, NDPFC. So, calculation of NDPFC, we consider compensation of employees. Already, in my previous video, already I have discussed compensation of employees. The factor income received by the employees from the employers for rendering their productive services. So, in compensation of employees, symbolically COE, the employees receive salary and wages in cash. So, in salary and wages in cash, basic pay, dearness allowance, and travel allowance is there. Clear? In case of dearness allowance, just I want to clarify. मैं clarify करना चाहता हूँ कि dearness allowance क्या है? During a year, twice DA is hiked. दो बार DA hike होता है. In first 6 months, and then second 6 months. We know that price level increases. In index number, already in standard 11 we have studied consumer price index, and in consumer price index already we have studied by how much general price level increases in average basis. So we know that when price level increases, then real income of the employees decreases. Real income means purchasing power or purchasing capacity of the employees. Okay, so when price level increases, then definitely distort the standard of living of the employees. जब price level बढ़ जाता है, तब real income कम हो जाता है. जो purchasing capacity, purchasing power है employees का, कम हो जाता है. So to restore back to normalcy, government hike the salary according to the equivalent percentage of increase in general price level. In the first 6 months, suppose in my example, if general price level increases by 3%, then other side salary is hiked by 3%. So in this way, twice the DA is hiked, so that standard of living of the employees cannot be adversely affected. They can intact their standard of living. So in salary and wages in cash, just remember, dearness allowance, basic pay, and travel allowance. Okay, all are merged. So separately, we should not have taken. If salary and wages in cash, it is given. If salary and wages in cash it is given, then we should not have taken the separately dearness allowance, travel allowance, and basic pay. Clear? Then salary and wages in kind, it is the second part of COE, compensation of employees. Salary and wages in kind, it is the free accommodation, free quarter facility, free education for the children, free medical facility, subsidized meal. So these are included.
Clear? It is salary and wages in kind. Quarter facility, medical facility, educational facility for the children, subsidized meal. Okay, all are the part of salary and wages in kind. Third one, employer's contribution to social security schemes. In case of employer's contribution to social security schemes, we know that it is pension on retirement, provident fund, gratuity, and insurance made by the employers for the employees. Just to remember, for the social security of the employees. Okay, after retirement, it means after age of 60, the retired employees would receive pension. One provident fund is there. It is 10% deducted from the salary of employee and 10% given by the employer. So how much percentage given by the employer, it is the part of COE. Similarly, insurance made by the employer for the employees. If insurance made by the employees, then it is a different matter. It is not included in the COE. It is personal one. If insurance made by the employer for employees, then it is the part of COE. So just to remember, first one, it is compensation of employees. It means when we calculate domestic income, NDPFC, it is the step one in case of income method. First one, it is compensation of employees. So three things we remember: salary and wages in cash, salary and wages in kind, plus employer's contribution to social security schemes. Then operating surplus, it is income derived from property and entrepreneurship. From property, it is rent, interest, and royalty. And in case of entrepreneurship, it is profit. Okay, in question, if directly operating surplus given, then we should not have considered rate, interest, royalty, and profit, because all are the parts of operating surplus. If operating surplus is not given, then we add rent, interest, royalty, and profit. In some cases in question also, directly profit is not given. If profit is not given, then we search three parts of profit. One is the dividend. Dividend is the part of the profit paid to the shareholders, plus corporation tax, part of the profit paid to the government in the form of tax, and undistributed profit, or alternate name, it is corporate saving or retained earning. So if profit is not given, then we search three parts of profit: dividend, corporation tax, undistributed profit. In some cases in question, profit given, dividend and corporation tax given, but we consider only profit. Okay, because dividend and corporation tax are the parts of profit. So if we consider profit and also consider dividend and corporation tax, then double counting is arising. Okay, error is occurred in the calculation. So only we consider profit. Okay, so dividend, corporation tax, and undistributed profit we shouldn't have considered, because these are the parts of the profit. So next one, mixed income. Alternate name, self-employed income. It is unincorporated income or own account income. Okay, these three things we add. So first step, when we calculate, it means national income, in case of income method, step one, first we calculate domestic income, NDPFC. Compensation of employees. Okay. Salary and wages in cash, salary and wages in kind, plus employer's contribution to social security schemes. If directly COE is not given, then we consider salary and wages in cash, value of the salary in the form of kind, and employer's contribution to social security schemes. We add it. And in case of operating surplus, okay, if directly operating surplus is not given, then we add up rent, interest, royalty, and profit. In case of profit, in profit given, then we add it. Profit is not given, then we search parts of profit: dividend, corporation tax, and undistributed profit. In some cases, profit given and other parts of the profit given, only we consider profit. The next one, mixed income or self-employed income or unincorporated income or own account income. So first step is, okay, calculate NDPFC or domestic income. Clear? Step 2, we know that
National income symbol is NNPFC, net national product at factor cost. So first one already we have calculated NDPFC, net domestic product at factor cost. So how to calculate NNPFC? It means domestic to national. Okay, domestic to national, we must think about net factor income from abroad. We know that net factor income from abroad separate the domestic income and national income. If net factor income from abroad given, then add it. If net factor income to abroad given, then subtract it. So you first you see the question. आपको question ठीक से देखना है, क्या दिया है? Net from दिया है, उसको add करना है. Net to दिया है, उसको subtract करना है. क्योंकि in case of net factor income from abroad, factor income received from abroad is more than factor income paid to abroad. हम ज़्यादा receive कर रहे हैं, कम paid कर रहे हैं, इसलिए इसको add कर रहे हैं. और इफ नेट फैक्टर इनकम टू अब्रोड गिवन, टू अब्रोड में नेट फैक्टर इनकम टू अब्रोड मींस फैक्टर इनकम पेड टू अब्रोड माइनस फैक्टर इनकम रिसीव फ्रॉम अब्रोड, इट मींस हम ज्यादा दे रहे हैं और कम रिसीव कर रहे हैं. क्लियर? सो डोमेस्टिक टू नेशनल वी मस्ट थिंक अबाउट द नेट फैक्टर इनकम फ्रॉम अब्रोड, NFIA. क्लियर? इफ सपोज NFIA इज नॉट गिवन, सेपरेटली फैक्टर इनकम रिसीव्ड फ्रॉम अब्रोड एंड फैक्टर इनकम पेड टू अब्रोड गिवन, देन factor income received from abroad we must add and factor income paid to abroad we must subtract if separately given. If net factor income from abroad given and factor income received from abroad given, then only we consider net factor income from abroad, because factor income received from abroad and factor income paid to abroad are the parts of NFIA. So domestic to national we must add NFIA. If net factor income to abroad given, then we subtract it. So here just to remember some points, net factor income to abroad subtracted. It is the difference between factor income paid to abroad and factor income received from abroad. Otherwise, it is net means difference, na? Factor income paid to abroad minus factor income received from abroad. Jo net factor income to abroad case, hum jyada payment kar rahe hain, kam receive kar rahe hain. Theek hai? Then NFIA, it is, you know that factor income received from abroad minus factor income paid to abroad. If separately factor income received from abroad and factor income paid to abroad given, then from abroad add it and to abroad subtract it. Clear? In question, if NFIA it is given and other parts like from abroad and to abroad given, then only we consider NFIA. Okay. If you add NFIA and factor income received from abroad, or factor income paid to abroad, if you add it, then double counting is arising. If NFIA is not given, then separately factor income received from abroad add it and factor income paid to abroad subtract it. Same thing here I have written. If separately factor income from abroad and factor income paid to abroad given, then factor income received from abroad added and factor income paid to abroad subtracted. Jo hum receive kar rahe hain wo add hoga, jo paid kar rahe hain wo subtract hoga jab hum domestic income se national income calculate karenge. Clear? If directly profit added, then components of profit like dividend, corporation tax and undistributed profit should not be added. Okay, already main bol chuka hu, profit diya hai aur other parts of the profit also bhi diya hai. In numerical question, profit is given and other parts of the profit also given, then only we consider profit, because dividend, corporation tax and undistributed profit are the parts of the profit. Okay, so we should not have add the components of profit with profit. If profit is given, directly profit we consider. If profit is not given, then we add up dividend, corporation tax and undistributed profit. Clear? Then domestic to national, net factor income from abroad added, NFIA, net from, it is added. Reverse one. यदि हम डोमेस्टिक टू नेशनल जा रहे हैं, NFIA ऐड होगा, रिवर्स होगा, नेशनल टू डोमेस्टिक NFIA सब्ट्रैक्ट होगा. देखो, वन थिंग इज वेरी इंपॉर्टेंट, वन डोमेस्टिक टू नेशनल नेट फैक्टर फ्रॉम नेट फैक्टर इनकम फ्रॉम अब्रॉड एडेड. इफ इन क्वेश्चन नेट फैक्टर इनकम टू अब्रॉड गिवन, इट इज सब्ट्रैक्टेड. देन रिवर्स वन, नेशनल टू डोमेस्टिक NFIA सब्ट्रैक्टेड, एंड इन द क्वेश्चन इफ नेट फैक्टर इनकम टू अब्रॉड गिवन, देन इट मस्ट बी एडेड. सो जस्ट रिवर्स वन. ओके, देन हियर ऑल्सो गिवन
It means other thing, just you remember, wages and salaries in cash includes basic pay, dearness allowance and travel allowance. In the numerical question, if wages and salaries given, dearness allowance given, only we consider wages and salaries. Because dearness allowance is the part of wages and salaries. The travel allowance is the part of wages and salaries. Okay. क्योंकि हम जानते हैं जब हम वेजेस एंड सैलरीज रिसीव करते हैं उसमें बेसिक पे डियरनेस अलवेंस एंड अलवेंस उसमें इंक्लूड होता है तो उसको सेपरेट नहीं लेना है. ओके देन वेजेस एंड सैलरीज इन काइंड इंक्लूड्स ऑल नॉन मॉनेटरी बेनिफिट्स. यहां पर नॉन मॉनेटरी बेनिफिट्स है. इन काइंड केस में इट मीन्स नॉन मॉनेटरी बेनिफिट्स को कंसिडर करना है लाइक रेंट फ्री अकोमोडेशन. इट मीन्स क्वार्टर फैसिलिटी. इफ क्वार्टर फैसिलिटीज अवेलेबल फॉर द एम्प्लॉयज वी कंसिडर क्वार्टर फैसिलिटी उपलब्ध है उसको लेना है. फ्री मेडिकल एंड एजुकेशनल फैसिलिटीज. फ्री मेडिकल फैसिलिटीज फॉर द एम्प्लॉयज. एजुकेशनल फैसिलिटीज फॉर द चिल्ड्रेन ऑफ एम्प्लॉयज. फ्री कार फैसिलिटी. सब्सिडाइज मील एटसेट्रा. ओके ऑल आर कमिंग अंडर वेजेस एंड सैलरीज इन काइंड. ये सब वेजेस एंड सैलरीज इन काइंड में आता है. सो इन न्यूमेरिकल क्वेश्चन इट इज क्लियरली गिवन वैल्यू ऑफ रेंट फ्री अकोमोडेशन. वैल्यू ऑफ फ्री मेडिकल एड. वैल्यू ऑफ एजुकेशनल फैसिलिटीज फॉर द चिल्ड्रेन. वैल्यू ऑफ फ्री कार की. वैल्यू ऑफ सब्सिडाइज मेल. इट इज गिवन देन यू आर इट. ओके देन एम्प्लॉयर्स कंट्रीब्यूशन टू सोशल सिक्योरिटी स्कीम्स. इट इज आई नो दैट इट मीन्स फॉर सोशल सिक्योरिटी ऑफ द एम्प्लॉयज. इट मीन्स एम्प्लॉयर्स कंट्रीब्यूट दीज थिंग्स. पेंशन ऑन रिटायरमेंट आफ्टर एज ऑफ 60 ऑलरेडी एम्प्लॉयज दे हैव कंट्रीब्यूटेड दे आर प्रोडक्टिव सर्विसेज and for rest of the life they receive pension from the employers. Employer jo hai malik hai. Employer is the owner. Now suppose I am working in government sector. My owner is government. Main government sector mein kaam kar raha hu. Mera owner government hai. Aur koi private sector ek kaam kar raha hai. If someone working in private sector then it means his owner is any particular individual or group of individuals. Koi private sector mein kaam kar raha hai to उसका ओनर एक इंडिविजुअल हो सकता है और ग्रुप ऑफ इंडिविजुअल्स हो सकते हैं. क्लियर. सो इट इज पेंशन ऑन रिटायरमेंट प्लस प्रोविडेंट फंड. प्रोविडेंट फंड ऑलरेडी मैं डिस्कस कर चुका हूँ. ऑलरेडी इन माय प्रीवियस वीडियो आई हैव डिस्कस्ड. क्या है जो हमारा सैलरी से 10% डिडक्ट होता है. जो हमारा सैलरी से 10% डिडक्ट होगा वो वेजेस एंड सैलरीज में ऑलरेडी इंक्लूड है. मगर जो और जो 10% एम्प्लॉयर देता है वो सीओई का पार्ट है. How much contribute by the employer in case of provident fund? How much contribute by the employer? It is included in COE. Gratuity after retirement also gratuity होता है. Suppose कोई employee का death हो जाता है उसको एक lump sum amount मिलता है. After death of the employees or after retirement one lump sum amount paid by the employer to the employees. Okay, to for the protection. Of its rest of the life plus contribution of employers towards life insurance. If life insurance personally life insurance made by the employees usko nahi lena hai. Hum life insurance kiya hai to usme nahi lena hai. Jo life insurance kiya hai hamara employer kiya hai. Jo hamara malik ne kiya hai hamare liye usko lena hai. Contribution of employer towards life insurance. If employer's contribution to social security is clear. So these things you remember. If employer's contribution to social security schemes given, then other components of it should not have taken separately. It means यदि employer's contribution to social security scheme दिया है उसका जो components है उसको नहीं लेना है. ओके क्योंकि double counting हो जाएगा. ओके once employer's contribution to social security schemes given, then other components of it should not have taken separately. ओके otherwise double counting is arising. Only we consider the employer's contribution to social security schemes. If it is not given, other parts given, then we add up the parts. Then same thing, NFIA, it is factor income received from abroad minus factor income paid to abroad. In some cases, in numerical question, if NFIA is given, then factor income from abroad and factor income paid to abroad should not have taken separately. If NFIA is given and other parts also given, then only we consider NFIA. Otherwise, double counting is arising because others means from abroad and paid to abroad are the parts of NFIA. If NFIA given, we consider NFIA. Domestic to national, NFIA added, or national to domestic, NFIA subtracted. Similarly, net indirect taxes, it is indirect taxes minus subsidies. It is the difference between indirect taxes and subsidies.
Now you remember, in case of indirect taxes, GST given. Indirect tax is not given means GST given. In numerical, if GST given, it is indirect tax. It is a tax imposed by the government on goods and services. Directly indirect tax is not given, it is GST given. Custom duty, GST, okay. It means tax on tax system is abolished. Okay, in preceding time, sales tax, excise duty, all these things we consider, but now indirect tax, we consider GST. In numerical, it is given GST, then it is indirect tax. Clear? So it is the difference between indirect taxes and subsidies. So you know that market price to factor cost. Jab market price se factor cost ko jayenge, to NIT subtract karenge, net indirect tax se subtract karenge. NIT nahi diya hai, to indirect tax ko subtract karenge, subsidies ko add karenge. It is market price to factor cost. Okay, market price already included indirect, tax. So when there is conversion of market price to factor cost, then NIT subtracted, or if separately indirect taxes and subsidies given, then indirect taxes subtracted and subsidies added. Then similarly, if NIT given and also either indirect taxes or subsidies given, then only consider NIT. यदि क्वेश्चन में एनआईटी दिया है, नेट इनडायरेक्ट टैक्सेस दिया है और इन आइदर इनडायरेक्ट टैक्सेस और सब्सिडीज भी दिया है, तो आपको ओनली एनआईटी लेना है, बिकॉज इनडायरेक्ट टैक्सेस एंड सब्सिडीज आर द पार्ट ऑफ एनआईटी. ओके, इफ एनआईटी इज नॉट गिवन, सेपरेटली इनडायरेक्ट टैक्सेस एंड सब्सिडीज गिवन, देन इनडायरेक्ट टैक्सेस मस्ट बी सब्ट्रैक्टेड एंड सब्सिडीज एडेड व्हेन देयर इज कन्वर्सन फ्रॉम एमपी टू एफसी. जब हम एमपी टू एफसी जाएंगे, एनआईटी को सब्ट्रैक्ट करेंगे, अदरवाइज इफ एनआईटी नहीं दिया है तो इनडायरेक्ट टैक्स को सब्ट्रैक्ट करेंगे और सब्सिडीज को ऐड करेंगे. जस्ट अल्टरनेट फैक्टर कॉस्ट टू मार्केट प्राइस. इन केस ऑफ फैक्टर कॉस्ट टू मार्केट प्राइस, एनआईटी एडेड, नेट इनडायरेक्ट टैक्सेस इज एडेड. इफ नेट इनडायरेक्ट टैक्सेस इज नॉट गिवन, देन इट मींस इनडायरेक्ट टैक्सेस एडेड एंड सब्सिडीज सब्ट्रैक्टेड. यू रिमेंबर, इफ नेट इनडायरेक्ट टैक्सेस गिवन, देन एनआईटी एडेड, फैक्टर कॉस्ट टू एफसी टू एमपी, मार्केट प्राइस सिंबल एमपी, फैक्टर कॉस्ट इट इज एफसी. Clear? NIT is added. If NIT is not given, then separately indirect taxes and subsidies given, then indirect taxes added and subsidies subtracted. Okay? Similarly, if NIT given or either indirect taxes or subsidies given, then only we consider NIT. Clear? If NIT diya hai, और इनडायरेक्ट टैक्सेस और सब्सिडीज दिया है, तब हमको ओनली एनआईटी लेना है. जस्ट यू रिमेंबर, फैक्टर कॉस्ट टू मार्केट प्राइस, एनआईटी एडेड, और सेपरेटली इनडायरेक्ट टैक्सेस एंड सब्सिडीज गिवन, देन इनडायरेक्ट टैक्सेस जीएसटी, ओके, इट इज एडेड एंड सब्सिडीज सब्ट्रैक्टेड. क्लियर? सिमिलरली व्हेन डोमेस्टिक इनकम टू नेशनल इनकम, एनएफआई एडेड एंड नेट फैक्टर इनकम टू अब्रॉड गिवन, इट इज सब्ट्रैक्टेड. Domestic to national, and all just reverse national to domestic, NFI is subtracted and net factor income to abroad added. Okay, so just you remember, in some cases, suppose NFI is not given, factor income received from abroad, factor income paid to abroad given. Domestic to national, factor income received from abroad added and factor income paid to abroad subtracted. But in case of national to domestic, if separately factor income received from abroad and factor income paid to abroad it is given, then national to domestic, factor income received from abroad subtracted and factor income paid to abroad added. Clear? So, इसको भी remember करना है. यदि हम domestic income से domestic से national जा रहे हैं, इस separately received from abroad and paid to abroad separately दिया है, तो factor income received from abroad को add करेंगे, फैक्टर इनकम पेड टू अब्रॉड को माइनस करेंगे. बट इन केस ऑफ नेशनल टू डोमेस्टिक, नेशनल इनकम टू डोमेस्टिक, जस्ट इट इज द अपोजिट सिचुएशन इज कमिंग. नेशनल टू डोमेस्टिक, देन फैक्टर इनकम रिसीव्ड फ्रॉम अब्रॉड को हम सब्ट्रैक्ट करेंगे और फैक्टर इनकम पेड टू अब्रॉड को ऐड करेंगे. अल्टरनेट नेम ऑफ कॉर्पोरेशन टैक्स इज प्रॉफिट टैक्स. ओके, डोंट बी कंफ्यूजन, इट इज प्रॉफिट टैक्स और बिजनेस टैक्स. ओके, इट मीन्स दैट कॉर्पोरेशन टैक्स इज पार्ट ऑफ द प्रॉफिट पेड इन द फॉर्म ऑफ टैक्स टू द गवर्नमेंट. जो सरकार को जो पार्ट ऑफ द प्रॉफिट का टैक्स दिया जाता है, उसको कॉर्पोरेशन टैक्स और प्रॉफिट टैक्स किया जाता है. अल्टरनेट नेम ऑफ डिप्रिसिएशन इज कंजप्शन ऑफ फिक्स्ड कैपिटल और रिप्लेसमेंट ऑफ फिक्स्ड कैपिटल. रिमेंबर,
ओके इन सम केसेस क्वेश्चन में डेप्रिसिएशन नहीं दिया है, कंजप्शन ऑफ फिक्स्ड सीएफसी दिया है और रिप्लेसमेंट ऑफ फिक्स्ड कैपिटल, भाई डेप्रिसिएशन है, कंफ्यूजन नहीं होना है। सिंबोलिकली नेट इनडायरेक्ट टैक्सेस इज NIT, देन नेट फैक्टर इनकम टू अब्रोड। ओके टू अब्रोड मीन्स इट इज फैक्टर इनकम पेड टू अब्रोड माइनस फैक्टर इनकम रिसीव फ्रॉम अब्रोड। नेट दिया है मीन्स इट इज डिफरेंस, बट हियर हम ज़्यादा पेड करेंगे कम रिसीव करेंगे। और जब मैं बार बार बोला, जब डोमेस्टिक इनकम से हम नेशनल इनकम को जाएंगे, न्यूमेरिकल में नेट फैक्टर इनकम टू अब्रोड दिया है, इसको हम सब्ट्रैक्ट करेंगे। इफ NFI गिवन, NFI मीन्स फ्रॉम अब्रोड, नेट फैक्टर इनकम फ्रॉम अब्रोड, उसको ऐड करेंगे। मगर नेट फैक्टर इनकम टू अब्रोड दिया है मीन्स इसको सब्ट्रैक्ट करेंगे जब डोमेस्टिक टू नेशनल जाएंगे। और जस्ट रिवर्स में आएंगे तो अपोजिट सिचुएशन आएगा, ऑलरेडी मैं डिस्कस कर चुका हूँ। कुछ प्रिकॉशंस कुछ रिमेंबर करेंगे कि ये नेशनल इनकम और डोमेस्टिक इनकम में इंक्लूड होगा कि नहीं। प्रिकॉशंस फॉर इनकम मेथड, ट्रांसफर इनकम्स विल नॉट बी इंक्लूडेड इन नेशनल इनकम। ओके कोई भी ट्रांसफर इनकम नेशनल इनकम में इंक्लूड नहीं होगा, क्योंकि ट्रांसफर इनकम यू नो द इनकम रिसीव्ड विदाउट रेंडरिंग एनी प्रोडक्टिव सर्विस। प्रोडक्टिव सर्विस मीन्स कंट्रीब्यूशन टुवर्ड्स गुड्स एंड सर्विसेस इन द इकोनॉमी। ओके जो प्रोडक्टिव सर्विस है, जो हमारा कंट्रीब्यूशन होता है गुड्स एंड सर्विसेज प्रोडक्शन में, और इसमें क्या है ट्रांसफर इनकम में, हम इनकम रिसीव करते हैं उसके बदले में हम कोई प्रोडक्टिव सर्विस अर्थव्यवस्था को नहीं देते हैं। तो ये ट्रांसफर इनकम एक्चुअली नेशनल इनकम डोमेस्टिक इनकम में इंक्लूड नहीं होता है। तो एग्जाम्पल्स, अनएम्प्लॉयमेंट अलाउंस, चैरिटी, स्कॉलरशिप्स, ओल्ड एज पेंशन, डोनेशंस, क्लियर, गिफ्ट, सच रिसिप्ट डू नॉट करेस्पॉन्ड टू फ्लो ऑफ गुड्स एंड सर्विसेज। ये जो सब पेमेंट होता है, ओके उसके बदले में कोई प्रोडक्टिव सर्विस ओके इकोनॉमी को नहीं मिलता है। इट मीन्स देर इज नो फ्लो ऑफ गुड्स एंड सर्विसेज इन द इकोनॉमी, ओके ड्यू टू द पेमेंट ऑफ ऑल दीज इनकम्स। सो ये नेशनल इनकम डोमेस्टिक इनकम में इंक्लूड नहीं होगा। ये सब क्वेश्चन आते हैं, आपको रीजन देना है, विदाउट रीजन मार्क इज नॉट अवॉर्डेड। रीजन नहीं दोगे तो मार्क अवॉर्ड नहीं होगा। आपको लिखना है, सपोज ये स्टेटमेंट दिया है, बिलोंग्स धरो अनएम्प्लॉयमेंट अलाउंस, सो क्लियरली यू मेंशन इट इज अ ट्रांसफर इनकम। ओके इट इज अनएम्प्लॉयमेंट अलाउंस इज अ ट्रांसफर इनकम, सो एक्चुअली ड्यू टू दिस इनकम देर इज नो फ्लो ऑफ गुड्स एंड सर्विसेस इन द इकोनॉमी। इट मीन्स द पीपल रिसीव दिस इनकम विदाउट रेंडरिंग एनी प्रोडक्टिव सर्विस। तो मैं बार बार बोला, प्रोडक्टिव सर्विस मीन्स कंट्रीब्यूशन टुवर्ड्स फ्लो ऑफ गुड्स एंड सर्विसेस। ओके रीजन देना है। देन इनकम फ्रॉम सेल ऑफ सेकेंड हैंड गुड्स विल नॉट बी इंक्लूडेड इन नेशनल इनकम। सेकेंड हैंड गुड्स को हम बेचेंगे, जो इनकम प्राप्त होगा वो भी नेशनल इनकम में इंक्लूड नहीं होगा, क्योंकि सेकेंड हैंड गुड्स जिस ईयर में सेल हुआ था उसका वैल्यू ऑलरेडी उसी ईयर में इंक्लूड हो चुका है। फिर हम सेकेंड हैंड गुड्स को बेचेंगे तो वो उसको फिर ऐड कर देंगे तो डबल काउंटिंग हो जाएगा। तो आपको याद रखना है, कोई भी सेकेंड हैंड गुड्स का, कोई भी सेकेंड हैंड गुड्स से जो इनकम प्राप्त होता है वो नेशनल इनकम में इंक्लूड नहीं होगा, क्योंकि ऑलरेडी इट्स वैल्यू इंक्लूडेड इन द सेलिंग ईयर। ओके सो अगेन इट वुड नॉट बी, द वैल्यू ऑफ सेकेंड हैंड गुड्स वुड नॉट बी एडेड, क्योंकि डबल काउंटिंग अराइज होगा, एरर हो जाएगा इनकम टैक्स कैलकुलेशन में। तो आपको रीजन वही देना है कि ऑलरेडी द वैल्यू ऑफ सेकेंड हैंड गुड्स इंक्लूडेड इन द सेलिंग ईयर। तो इफ अगेन इट इज इंक्लूडेड देन डबल काउंटिंग इज अराइजिंग। देन इनकम फ्रॉम द सेल ऑफ शेयर्स एंड बॉन्ड्स इज नॉट इंक्लूडेड। कोई शेयर्स एंड बॉन्ड्स हमारे पास है, हम उसको बेच दिया और कुछ हमको इनकम प्राप्त हुआ, वो भी इंक्लूड नहीं होगा, क्योंकि दीज आर जस्ट सिंपली पेपर क्लेम्स। ड्यू टू दिस ऑल्सो देर इज नो फ्लो ऑफ गुड्स एंड सर्विसेज इन द इकोनॉमी। हाँ इंडिविजुअली हमको बेनिफिट मिलता है, हमको इनकम प्राप्त होता है शेयर और बॉन्ड को बेचने से, मगर अर्थव्यवस्था में कोई गुड्स सर्विसेज का कोई प्रोडक्शन में वृद्धि नहीं होता है। सो जस्ट इट इज सिंपली पेपर क्लेम्स। सिंपली इनकम फ्रॉम सेल ऑफ शेयर्स एंड बॉन्ड्स इज नॉट इंक्लूडेड बिकॉज सच असेट्स आर मियर पेपर क्लेम्स एंड डू नॉट कंट्रीब्यूट टू द प्रोडक्शन ऑफ गुड्स एंड सर्विसेज। मीन्स ड्यू टू द सेलिंग ऑफ दिस टाइप ऑफ थिंग्स देर इज नो फ्लो ऑफ गुड्स एंड सर्विसेज इन द इकोनॉमी। नेक्स्ट वन, विंडफॉल गेन्स इज नॉट इंक्लूडेड। विंडफॉल गेन्स, सपोज वी रिसीव इनकम फ्रॉम लॉटरीज और हॉर्स रेस, गैम्बलिंग, ओके एटसेट्रा, दीज इनकम्स आर नॉट इंक्लूडेड। हमको लॉटरी में कोई पैसा मिल गया, बहुत पैसा मिल गया, हॉर्स रेस में पैसा मिल गया, गैम्बलिंग में पैसा मिल गया, वो सब इंक्लूड नहीं होगा, बिकॉज इट इज इनकम रिसीव्ड विदाउट रेंडरिंग एनी प्रोडक्टिव सर्विस। ये जो इनकम हमको प्राप्त होता है उसमें, उसके बदले में हम कोई प्रोडक्टिव सर्विस नहीं दिया, ये अचानक ये गेन हमको प्राप्त होता है। ओके दिस इनकम इज रिसीव्ड विदाउट रेंडरिंग एनी प्रोडक्टिव सर्विस। प्रोडक्टिव सर्विस मीन्स क्या है ना, देयर इज नो फ्लो ऑफ गुड्स एंड सर्विसेज इन द इकोनॉमी। ओके
जो ये जो इनकम प्राप्त हुआ उसके बदले में कोई हम प्रोडक्टिव सर्विस नहीं दिया उसमें, और इकोनॉमी में कोई गुड्स एंड सर्विसेज का प्रोडक्शन में फ्लो नहीं हुआ. तो सेम थिंग ऑलरेडी हैव रिटन क्लियर. इलीगल इनकम्स आर नॉट इंक्लूडेड. इलीगल इनकम्स एक्चुअली आर नॉट रिकॉर्डेड एनीवेयर. इलीगल इनकम्स जो है, जो इलीगल तरीका से अनलॉफुल प्रैक्टिसेस से हम जो इनकम अर्न करते हैं वो कहाँ पर भी रिकॉर्ड नहीं हुआ. वो रिकॉर्ड होना चाहिए. द इनकम मस्ट बी रिकॉर्डेड. ओके, द इनकम मस्ट बी काउंटेड. सो इलीगल इनकम्स आर नॉट इंक्लूडेड इन नेशनल इनकम. ओके, इनकम इलीगल इनकम्स इनकम अर्न फ्रॉम इलीगल एक्टिविटीज लाइक स्मगलिंग, ब्लैक मार्केटिंग, होर्डिंग एटसेट्रा आर नॉट इंक्लूडेड इन नेशनल इनकम बिकॉज दीज इनकम्स आर नॉट रिकॉर्डेड एनी वेयर. ओके, दीज इनकम्स आर नॉट रिकॉर्डेड एनी वेयर. जहाँ पर रिकॉर्ड हो जाएगा हम टैक्स देंगे. जहाँ पर रिकॉर्ड हो जाएगा सरकार को पता होगा. वंस इनकम लीगल इनकम जो रिकॉर्ड होता है सरकार को पता होता है. ओके, उसके हिसाब से हम सरकार को टैक्स देते हैं. मगर दीज टाइप ऑफ इनकम्स अर्न फ्रॉम स्मगलिंग, ब्लैक मार्केटिंग, होर्डिंग एंड दीज इनकम्स आर नॉट रिकॉर्डेड एनी वेयर. सो दीज इनकम्स आर नॉट इंक्लूडेड इन नेशनल इनकम. पेमेंट ऑफ एक्युमुलेटेड सेविंग्स आर नॉट इंक्लूडेड. एक्युमुलेटेड सेविंग्स, हम जो पास्ट सेविंग्स से पेमेंट करते हैं, कोई भी पास्ट सेविंग हमारे पास है हम पेमेंट करते हैं, जैसे गिफ्ट टैक्स, वेल्थ टैक्स एटसेट्रा आर पेड आउट ऑफ द पास्ट सेविंग्स और पास्ट वेल्थ ऑफ टैक्स पेयर्स. ओके, पास्ट सेविंग से जो पेमेंट होगा वो इट मीन्स नेशनल इनकम में इंक्लूड नहीं होगा. दिस शुड नॉट बी इंक्लूडेड इन द नेशनल इनकम एज दे डू नॉट ऐड टू द फ्लो ऑफ गुड्स एंड सर्विसेज. पास्ट इनकम से जो भी पेमेंट होगा, जो जिसका जो टैक्स दिया है, गिफ्ट टैक्स, वेल्थ टैक्स एटसेट्रा, ये सब ट्रांसफर होता है. ओके, ट्रांसफर इनकम में आएगा. उसमें कोई इकोनॉमी में कोई गुड्स एंड सर्विसेज का फ्लो नहीं होगा. तो पेमेंट्स आउट ऑफ एक्युमुलेटेड सेविंग्स आर नॉट इंक्लूडेड. इनडायरेक्ट टैक्स इज नॉट इंक्लूडेड. इनडायरेक्ट टैक्स क्योंकि वी नो दैट बेसिकली इट मीन्स डोमेस्टिक इनकम इज NDPFC, फैक्टर कॉस्ट, नेट डोमेस्टिक प्रोडक्ट एट फैक्टर कॉस्ट. नेशनल इनकम इज नेट नेशनल प्रोडक्ट एट फैक्टर कॉस्ट. मगर GST जो इनडायरेक्ट टैक्स किसमें इंक्लूड होता है? मार्केट प्राइस में. ओके, सच टैक्सेस इज टू बी इंक्लूडेड इन द नेशनल इनकम एट मार्केट प्राइस. GST मार्केट प्राइस में इंक्लूड है. आपको एक प्रोडक्ट खरीद रहे हो तो आप बिल को देखो. प्रोडक्ट का दाम 5000 है तो एक्चुअली प्रोडक्ट प्राइस 4500 है. आप GST 500 दिया, टैक्स दिया 500, उसमें मार्केट प्राइस में वो इंक्लूड होता है. सो इट इज इट मीन्स नेशनल इनकम एट मार्केट प्राइस. सो सच टैक्सेस इज टू बी इंक्लूडेड इन द नेशनल इनकम एट मार्केट प्राइस. बट एक्चुअल नेशनल इनकम इज इट इज एट फैक्टर कॉस्ट बट नॉट इन नेशनल इनकम एट फैक्टर कॉस्ट. सो नेशनल इनकम इज NNPFC सिंबल. ओके, सो वो मार्केट प्राइस में इंक्लूड होता है, वो फैक्टर कॉस्ट में इंक्लूड नहीं होता है. और जो हमारा नेशनल इनकम है वो नेट नेशनल प्रोडक्ट एट फैक्टर कॉस्ट. नेक्स्ट वन, इंप्यूटेड वैल्यू ऑफ रेंट ऑफ ओनर ऑक्युपाइड हाउसेस. रेंट ऑफ ओनर ऑक्युपाइड हाउसेस, सपोज हम किसको रेंट में नहीं दिया, हमारा खुद का घर है, हम खुद का घर को यूज कर रहे हैं, हम रेंट में देते तो हमको 5000 मिलता. ओके, सो उसका मार्केट वैल्यू 5000 है, वो भी नेशनल इनकम में इंक्लूड होता. मगर हम रेंट में नहीं दिया है, हम खुद उसी रूम में रह रहे हैं, फिर भी उसका मार्केट वैल्यू नेशनल इनकम में इंक्लूड होगा. सो उसको इंप्यूटेड वैल्यू कहते हैं. इंप्यूटेड वैल्यू मीन्स जब जिस घर में हमारा घर है हम खुद रहते हैं, हम इसको रेंट में नहीं दिया, मगर उसका मार्केट वैल्यू जो है वो इंक्लूड होता है. बिकॉज दिस हाउस इट मीन्स रेंडरिंग सर्विस टू द फैमिली मेम्बर्स. इंप्यूटेड वैल्यू ऑफ ओनर, रेंट ऑफ ओनर ऑक्युपाइड हाउसेज इज इंक्लूडेड एज हाउस रेंडर्स सर्विसेज. ओके, उसी हमको सर्विस प्राप्त होता है वो हाउस से, तो इसलिए उसका जो मार्केट वैल्यू होगा, मार्केट वैल्यू मीन्स हम किसको रेंट में देते तो 5000 होता, 5000 में रेंट देते, वही मार्केट वैल्यू है, वो 5000 इंक्लूड होता. मगर हम रेंट में किसी को नहीं दिया, हम खुद रह रहे हैं, तो वो भी उसका मार्केट वैल्यू इंक्लूड होगा. प्रोडक्शन ऑफ गुड्स फॉर सेल्फ कंजप्शन, खुद का स्व उपभोग के लिए हम कुछ गुड्स हमारे पास रखते हैं. इट मीन्स फॉर आवर सेल्फ कंजप्शन वी कीप सम पार्ट ऑफ द प्रोडक्शन विथ आवर सेल्व्स, वो इंक्लूड होगा बिकॉज इट इज द पार्ट ऑफ द करेंट ईयर प्रोडक्शन. ये ओके, जो सेल्फ कंजप्शन के लिए जो कुछ गुड्स हमारे पास हम रखा वो करेंट ईयर प्रोडक्शन का पार्ट है, वो इंक्लूड होगा. तो प्रोडक्शन ऑफ गुड्स फॉर सेल्फ कंजप्शन इज इंक्लूडेड इन नेशनल इनकम आज इट इज द पार्ट ऑफ करेंट ईयर प्रोडक्शन. और नेक्स्ट वन, इंप्यूटेड वैल्यू ऑफ सर्विसेज प्रोवाइडेड बाय द ओनर्स ऑफ प्रोडक्शन यूनिट्स. इंप्यूटेड वैल्यू ऑफ सर्विसेज विल बी इंक्लूडेड इंप्यूटेड वैल्यू ऑफ ओनर ऑक्युपाइड हाउसेस. हम खुद हमारा घर में रह रहे हैं. इंटरेस्ट ऑन ओन कैपिटल, हम खुद का मनी कैपिटल, हम खुद का फंड्स को इन्वेस्ट किया है, हम बरो नहीं किया है, हम किसी से बरो नहीं किया है, हम खुद का हमारा पैसा को इन्वेस्ट किया है. प्रोडक्शन फॉर सेल्फ कंजप्शन, हम कुछ प्रोडक्शन का कुछ पार्ट हमारे पास हम रखे हैं.
okay, these are the, it means imputed value of services, imputed value of owner occupied houses, interest on own capital, production for self consumption, etc. So will be included. Yes, sub include hoga, because as these are productive activities and add to the flow of goods and services. Ye in sub include hoga, kyunki all these things add to the flow of goods and services. So क्या include होगा क्या include नहीं होगा precautions में हमको लेना है, और इसमें हमको reason भी देना है, ये include होगा इसका reason क्या है, बिना reason से mark, it means without reason mark is not awarded, just to remember. Then हम कुछ numericals discuss करेंगे, just I want to discuss some numericals. ये national income CBSE 2017 question, national income calculate करेंगे, NNP FC, okay, NNP FC निकालेंगे. तो COE दिया है, compensation of employees directly दिया है, तो यहाँ पर और कोई सेपरेटली वेजेस एंड सैलरी इन क्लास की काइंड एम्प्लॉयर्स कंट्रीब्यूशन टू सोशल सिक्योरिटी स्कीम्स, उसका पार्ट्स दिया है तो हम नहीं लेंगे सेपरेटली, उसका कोई पार्ट्स दिया है हम नहीं लेंगे सेपरेटली. इट्स पार्ट लाइक वेजेस एंड सैलरीज इन क्लास, वेजेस एंड सैलरीज इन काइंड और एम्प्लॉयर्स कंट्रीब्यूशन टू सोशल सिक्योरिटी स्कीम्स इट इज गिवन, देन वी शुड नॉट हैव कंसिडर बिकॉज हियर सीओई इट इज गिवन. ओके, सो द पार्ट्स एक्चुअली इट मीन्स वी डू नॉट ऐड द पार्ट्स. रेंट, प्रॉफिट, डिविडेंड, इंटरेस्ट, मिक्सड इनकम ऑफ सेल्फ एम्प्लॉयड, नेट फैक्टर इनकम टू अब्रोड दिया है, और नेट एक्सपोर्ट्स ये दिया है, नेट इनडायरेक्ट टैक्सेस उसका वैल्यू दिया है राइट में, डिप्रिसिएशन, नेट करेंट ट्रांसफर टू अब्रोड, ऐसा कुछ कन्फ्यूजन के लिए कुछ इट मीन्स इसमें आड़ कर देता है कुछ कॉन्सेप्ट, आपको ध्यान देने नहीं देना है. यहाँ पर नेशनल इनकम मीन्स आपको चेक करना है कि हम इनकम मेथड अप्लाई करेंगे. तो इनकम मेथड में फर्स्ट हम क्या देखेंगे, NDPFC. देखो NDPFC में कॉम्पेंसेशन ऑफ एम्प्लॉयज, सो डायरेक्टली इट इज गिवन, सो डायरेक्टली कॉम्पेंसेशन ऑफ एम्प्लॉयज दिया है तो हम उसका पार्ट्स नहीं लेंगे. कॉम्पेंसेशन ऑफ एम्प्लॉयज दिया है, वेजेस एंड सैलरी इन कैश दिया है तो हम ओनली कॉम्पेंसेशन ऑफ एम्प्लॉयज लेंगे, अदर पार्ट्स को नहीं लेंगे कॉम्पेंसेशन ऑफ एम्प्लॉयज में. और यहाँ पर जो ऑपरेटिंग सरप्लस है, ऑपरेटिंग सरप्लस डायरेक्टली नहीं है, इनकम डिराइव फ्रॉम प्रॉपर्टी, रेंट, इंटरेस्ट, रॉयल्टी. प्रॉपर्टी से रेंट, इंटरेस्ट, रॉयल्टी आता है, रॉयल्टी नहीं दिया है क्वेश्चन में तो छोड़ दो, रेंट इंटरेस्ट दिया है. इंटरप्रेनरशिप से प्रॉफिट, प्रॉफिट दिया है, डायरेक्टली प्रॉफिट दिया है, तो डायरेक्टली प्रॉफिट दिया है तो हम उसका पार्ट्स को नहीं कंसीडर नहीं करेंगे. क्लियर? प्लस मिक्स्ड इनकम ऑफ सेल्फ एम्प्लॉयड, सो थ्री थिंग्स फर्स्ट यू सर्च. सीओई गिवन इन दिस क्वेश्चन, डायरेक्टली यू कंसीडर सीओई. इन केस ऑफ ऑपरेटिंग सरप्लस, रेंट, इंटरेस्ट, प्रॉफिट, डायरेक्टली इट इज गिवन. ओके, देन मिक्स्ड इनकम ऑफ सेल्फ एम्प्लॉयड, तो हमको डोमेस्टिक इनकम मिल गया, NDPFC मिल गया. सो जस्ट यू आर्ड द वैल्यू, इट इज रुपीज 10,800 crores. तो हमको क्या करना है, नेशनल इनकम निकालना है, जस्ट वी वॉन्ट टू कैलकुलेट नेशनल इनकम, NNPFC. तो यहाँ पर डी से डोमेस्टिक से नेशनल, इट मीन्स जस्ट इट मीन्स कन्वर्ट फ्रॉम डी टू एन, मैं बार बार बोला. ओके, डोमेस्टिक टू नेशनल मीन्स नेट फैक्टर इनकम फ्रॉम अब्रोड, NFIA को हम देखेंगे. ओके, इन क्वेश्चन NFIA इज गिवन, देन यू मस्ट आर्ड इट. बट इन क्वेश्चन एक्चुअली, इन दिस क्वेश्चन नेट फैक्टर इनकम टू अब्रोड गिवन, नेट फैक्टर नेट टू दिया है, इसको सब्ट्रैक्ट करेंगे, सब्ट्रैक्ट माइनस. ओके, NDPFC माइनस नेट फैक्टर इनकम टू अब्रोड. ओके, सो इट इज रुपीज 10,750 crores. क्लियर? सिमिलरली अनदर क्वेश्चन यू सी, कैलकुलेट NNPMP, नेशनल इनकम इज NNPFC, NNPMP. यू सी द कॉन्स्टिट्यूएंट्स इट मीन्स ऑफ दिस क्वेश्चन, मिक्सड इनकम ऑफ सेल्फ एम्प्लॉयड, depreciation, profit, okay, fourth rent, interest, interest दो बार यहाँ पर repeat हो गया, चिंता करने का जरूरत है, वही rent interest का value दिया है. compensation of employees, net indirect taxes, net factor income to abroad, net exports, net current transfer to abroad, okay, ये सब दिया है. तो हमको calculate क्या करना है, NDPFC, domestic income, COE directly given, so there is no need the parts of COE, compensation of employees directly given. Then in case of operating surplus derived from property, rent, interest, royalty, but royalty in this question royalty is not given, so कोई problem नहीं है, royalty नहीं है, rent, interest, profit दिया है, directly profit लेना है, rent, interest, profit operating surplus में आ गया, plus mixed income, तो हमको NDPFC मिल गया rupees 13,300 crores. okay, so already we got NDPFC. और हमको क्या निकालना है, इट मीन्स व्हाट टू कैलकुलेट, इट इज NNPMP. सो देन कन्वर्ट टू NNPFC, डोमेस्टिक टू नेशनल. ओके, डिफरेंस इज डी टू एन. हमको क्या सर्च करना है, NFIA, नेट फैक्टर इनकम फ्रॉम अब्रॉड,
दिया है तो उसको ऐड करेंगे, मगर नेट फैक्टर इनकम टू अब्रॉड दिया है उसको सब्ट्रैक्ट करेंगे। तो क्वेश्चन में नेट फैक्टर इनकम टू अब्रॉड दिया है तो उसको सब्ट्रैक्ट हम करेंगे। तो आ गया नेशनल इनकम 13,240 करोड़। ओके देन वी गॉट एनएनपीएफसी। ओके हियर नेट फैक्टर इनकम टू अब्रॉड गिवन, देन इट मस्ट बी सब्ट्रैक्टेड। देन एनएनपीएफसी टू एनएनपीएमपी, एफसी टू एमपी। ओके जस्ट वी इट मीन्स कन्वर्ट एफसी टू एमपी। ओके वी नो दैट इन केस ऑफ एफसी टू एमपी एनआईटी एडेड, डायरेक्टली एनआईटी इन द न्यूमेरिकल इट इज गिवन। ऑलरेडी आई टोल्ड यू इफ एनआईटी इज नॉट गिवन सेपरेटली इनडायरेक्ट टैक्स सब्सिडी इज गिवन, देन इनडायरेक्ट टैक्स एडेड इट मीन्स जीएसटी एडेड एंड सब्सिडी सब्ट्रैक्टेड। बट हियर डायरेक्टली एनआईटी गिवन, जस्ट यू ऐड एनआईटी। बट इन मेनी क्वेश्चंस इट मीन्स इनडायरेक्ट टैक्स जीएसटी गिवन एंड सब्सिडी इज गिवन। सो एफसी टू एमपी इनडायरेक्ट टैक्सेस एडेड बिकॉज इट इज द पार्ट ऑफ एमपी। एनआईटी इट मीन्स इनडायरेक्ट टैक्सेस एडेड, इनडायरेक्ट टैक्स मीन जीएसटी एडेड एंड सब्सिडी सब्ट्रैक्टेड। बट हियर एनआईटी गिवन, जस्ट यू ऐड एनआईटी। क्लियर? देन यू गॉट एनएनपीएमपी। सो सिस्टमेटिकली इट मीन्स एनडीपीएफसी, देन डी टू एन एनएनपीएफसी, देन इट मीन्स यू गॉट एनएनपीएफसी, देन एफसी टू एमपी एनएनपीएमपी। सिस्टमेटिकली आपको जाना है। अदर जो पार्ट क्वेश्चन में दिया है उसको सोचना नहीं है। ओके तो फॉर्मूला को रिमेंबर करना है, क्या स्टेप वन में आता है और क्या स्टेप टू में आता है। सिमिलरली कैलकुलेट ऑपरेटिंग सरप्लस। ओके जीडीपी एमपी गिवेन, ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट एट मार्केट प्राइस गिवेन, कंजप्शन ऑफ फिक्स्ड कैपिटल इट इज डेप्रिसिएशन गिवेन, नेट इनडायरेक्ट टैक्सेस गिवेन, सब्सिडीज गिवेन, रेंट इंटरेस्ट बोथ मिलाकर 500 है, रेंट इंटरेस्ट गिवेन, वेजेस इन कैश गिवेन, मिक्स्ड इनकम गिवेन, डियरनेस अलाउंस गिवेन। सो हियर जस्ट यू कैलकुलेट ऑपरेटिंग सरप्लस। तो यहाँ पर जीडीपी एमपी इज गिवेन इन क्वेश्चन, जीडीपी एमपी का वैल्यू दिया है। तो जीडीपी एमपी 10,000। तो हम जो इनकम मेथड है फर्स्ट स्टेप इज एनडीपीएफसी, वही जीडीपी एमपी से हम एनडीपीएफसी को जाना है। जीडीपी एमपी दिया है ना क्वेश्चन में, उससे हम क्या करेंगे एनडीपीएफसी निकालना है, क्योंकि बहुत फास्ट स्टेप हमको मिल जाएगा। तो जीडीपी एमपी 10,000, देन एनडीपीएमपी जी टू एन ग्रॉस टू नेट डेप्रिसिएशन और सीएफसी कंजप्शन ऑफ फिक्स्ड कैपिटल मस्ट बी सब्ट्रैक्टेड। वी नो दैट ग्रॉस टू नेट डेप्रिसिएशन सब्ट्रैक्टेड, नेट टू ग्रॉस डेप्रिसिएशन एडेड, बट यर ग्रॉस टू नेट हमको एनडीपीएफसी निकालना है। तो एनडीपीएमपी जीएनपीएमपी माइनस डिप्रिसिएशन, डिप्रिसिएशन इट इज गिवन 4,000। सो एनडीपीएमपी रुपीज 6,000 करोड़। ओके देन एनडीपीएफसी एमपी टू एफसी, एनडीपीएमपी ऑलरेडी वी गट, हमको एनडीपीएमपी मिल चुका है, अभी हम एनडीपीएफसी निकालेंगे। एमपी टू एफसी एनआईटी सब्ट्रैक्टेड, एमपी टू एफसी एनआईटी सब्ट्रैक्टेड। एनआईटी नहीं दिया है, सेपरेटली इनडायरेक्ट टैक्स सब्सिडीज दिया है। सो इनडायरेक्ट टैक्स को सब्ट्रैक्ट करना है, सब्सिडीज को ऐड करना है। इनडायरेक्ट टैक्स मीन्स अगेन जीएसटी, जीएसटी को सब्ट्रैक्ट करना है, सब्सिडीज को ऐड करना है। इफ एनआईटी इज गिवन डायरेक्टली एनआईटी सब्ट्रैक्टेड। सो ऑलरेडी यू गॉट एनडीपीएफसी। क्लियर? सो फर्स्ट स्टेप यू गो एनडीपीएफसी इनकम मेथड, एनडीपीएफसी डोमेस्टिक इनकम, इट इज सीओई कंपेंसेशन ऑफ एम्प्लॉइज प्लस ऑपरेटिंग सरप्लस प्लस मिक्स्ड इनकम। ओके हियर मिसिंग इज ऑपरेटिंग सरप्लस, क्वेश्चन इज आस्किंग कैलकुलेट ऑपरेटिंग सरप्लस। ओके सो सीओई प्लस ऑपरेटिंग सरप्लस प्लस मिक्स्ड इनकम, इट इज द फर्स्ट स्टेप ऑफ इनकम मेथड। मैं इसको आपको समझाने के लिए फर्स्ट स्टेप ऑफ इनकम मेथड लिख दिया, मगर उसको नहीं लिखना है एग्जाम में। सो सीओई इन क्वेश्चन सीओई डायरेक्टली इज नॉट गिवन, देन पार्ट्स ऑफ सीओई वेजेस इन कैश ओनली दिया है। सीओई में थ्री पार्ट्स होता है, वेजेस एंड सैलरीज इन कैश। ओके सेकेंड वन वेजेस एंड सैलरीज इन काइंड प्लस एम्प्लॉयर कंट्रीब्यूशन टू सोशल सिक्योरिटी स्कीम्स, बट हियर ओनली एक ही पार्ट दिया है वेजेस इन कैश, तो उसको ही लेना है। अदर दो पार्ट्स नहीं दिया है, वेजेस एंड सैलरीज इन काइंड एंड एम्प्लॉयर्स कंट्रीब्यूशन टू सोशल सिक्योरिटी स्कीम्स नहीं दिया है तो छोड़ दो। वेजेस इन कैश ऑपरेटिंग सरप्लस मिसिंग है प्लस ऑपरेटिंग सरप्लस और मिक्स्ड इनकम भी दिया है तो अभी डाल दो। अभी एनडीपीएफसी हमको मिल चुका है ऑलरेडी। ओके तो ओनली ऑपरेटिंग सरप्लस को निकालेंगे, आराम से ऑपरेटिंग सरप्लस को निकालो, ठीक है। सिमिलरली अनदर क्वेश्चन कैलकुलेट ऑपरेटिंग सरप्लस, योर रेंट अर्न्ड ऑन लैंड, रॉयल्टी, वेजेस इन कैश, इंटरेस्ट रिसीव्ड ऑन कैपिटल, डिविडेंड्स, कॉर्पोरेशन टैक्स बा प्रॉफिट टैक्स ऑन डिस्ट्रीब्यूटेड प्रॉफिट गिवन। सो ऑपरेटिंग सरप्लस यू नो इनकम डिराइव्ड फ्रॉम प्रॉपर्टी, प्रॉपर्टी से क्या क्या आता है, रेंट इंटरेस्ट रॉयल्टी। तो यहाँ पर रेंट दिया है, रेंट अर्न्ड ऑन लैंड प्लस इंटरेस्ट रिसीव्ड ऑन कैपिटल, रॉयल्टी पेमेंट पार्ट ऑफ द प्रॉफिट पेड टू द गवर्नमेंट इन द फॉर्म ऑफ रॉयल्टी फॉर यूजिंग सबसॉइल एसेट्स। जब हम सबसॉइल एसेट्स व माइनिंग प्रोडक्ट्स को यूज करते हैं रॉ मटेरियल के आकर में, हमको
सरकार को प्रॉफिट का एक पार्ट देना पड़ेगा. प्रॉफिट का पार्ट मीन्स ऑलरेडी सरकार के साथ एग्रीमेंट है चुका है, ऑलरेडी एग्रीमेंट खत्म हो चुका है. ऑलरेडी द इट मीन्स प्रोड्यूसर, पर्टिकुलर प्रोड्यूसर और इन्वेस्टर ऑलरेडी मेड एग्रीमेंट विद द गवर्नमेंट हाउ मच पार्ट ऑफ द प्रॉफिट ही पेड, इट मीन्स इन द फॉर्म ऑफ रॉयल्टी फॉर यूजिंग सब सॉइल असेट्स. तो हो गया, तो प्रॉपर्टी से क्या किया गया, रेंट इंटरेस्ट रॉयल्टी क्वेश्चन में है. तो जो प्रॉफिट है यहाँ पर प्रॉफिट डायरेक्टली नहीं दिया है, प्रॉफिट का पार्ट्स आप सोचो. यहाँ पर जो क्वेश्चन है इसमें प्रॉफिट डायरेक्टली नहीं दिया है, प्रॉफिट्स का पार्ट दिया है. डिविडेंड प्रॉफिट्स का पार्ट डिविडेंड, कॉर्पोरेट टैक्स और प्रॉफिट टैक्स और प्लस अनडिस्ट्रीब्यूटेड प्रॉफिट, थ्री पार्ट्स दिया है. उसको ऐड कर दो, प्रॉफिट मिल गया. वी नो दैट प्रॉफिट ब्रैकेट में मैं लिख चुका हूँ, इसको एग्जाम में नहीं लिखना है, ओनली आपको समझाने के लिए मैं प्रॉफिट लिख दिया. डिविडेंड्स, कॉर्पोरेट टैक्स प्लस अनडिस्ट्रीब्यूटेड प्रॉफिट, तीनों को ऐड कर दो. तो रेंट क्वेश्चन में रेंट इंटरेस्ट रॉयल्टी दिया है, प्रॉफिट डायरेक्टली नहीं दिया है. तो उसका सर्च कर लो, उसका पार्ट्स को ऐड कर दो. तो ये आ गया. ओके, नेक्स्ट वन, सिमिलरली कैलकुलेट कॉम्पेंसेशन ऑफ एम्प्लॉयज, वेजेस एंड सैलरीज इन कैश. ओके, वैल्यू ऑफ फ्री मेडिकल एड, इट इज द पार्ट ऑफ वेजेस एंड सैलरीज इन काइंड, वैल्यू ऑफ फ्री मेडिकल एड. कॉम्पेंसेशन टू इंजोर्ड एम्प्लॉयज फ्रॉम द इंश्योरेंस कंपनी, कॉम्पेंसेशन टू इंजोर्ड एम्प्लॉयज ये इंक्लूड नहीं होगा सीओई में, क्योंकि वो खुद एम्प्लॉई ने खुद कोई इंश्योरेंस किया है तो उसको कॉम्पेंसेशन मिलेगा. ओके, यहाँ पर जो कॉम्पेंसेशन मिलेगा जो थर्ड पार्ट में जो ट्रिपल आई में दिया है वो एम्प्लॉयर नहीं दे रहा है, मालिक नहीं दे रहा है, हम खुद इंश्योरेंस किया है, लाइफ इंश्योरेंस हम खुद कर रहे हैं ना, लाइफ इंश्योरेंस कर रहे हैं, क्लियर. और कोई एक्सीडेंटल इंश्योरेंस हम किया है तो हमको इंश्योरेंस मिलेगा, वो हमारे लिए एम्प्लॉयर नहीं किया है. मगर कॉम्पेंसेशन ऑफ एम्प्लॉयज में जो एम्प्लॉयर आपके लिए इंश्योरेंस किया है, ओके. मगर यहाँ पर जो है थर्ड बिट वो सीओई का पार्ट नहीं है, कॉम्पेंसेशन ऑफ एम्प्लॉयज का पार्ट नहीं है. हम जो प्रोडक्टिव सर्विस दे रहे हैं उसके बदले में हमको जो फैक्टर इनकम मिल रहा है ये इंक्लूड नहीं है, क्योंकि इंश्योरेंस आपके लिए आप मालिक करता बा एम्प्लॉयर करता तो होता. कंट्रीब्यूशन ऑफ एम्प्लॉयज टू सोशल सिक्योरिटी, कंट्रीब्यूशन ऑफ एम्प्लॉयज टू सोशल सिक्योरिटी नहीं होगा, कंट्रीब्यूशन ऑफ एम्प्लॉयर. हमारा जो हमारा कंट्रीब्यूशन, कैसे मैं उदाहरण देता हूँ, जो प्रोविडेंट फंड होता है हमारा सैलरी से 10% डिडक्ट होता है, वो हमारा वेजेस एंड सैलरी से जाता है, इट इज द पार्ट ऑफ वेजेस एंड सैलरी इन कैश. मगर जो 10 हमारा सपोज सैलरी से 10% जाता है और जो मालिक एम्प्लॉयर जो 10% देता है वो एम्प्लॉयर जो 10% देता है वो इंक्लूड होगा. हमारा जो 10% जाता है वो तो इट इज द पार्ट ऑफ वेजेस एंड सैलरी इन कैश, इट इज द पार्ट ऑफ वेजेस एंड सैलरी ऑफ द एम्प्लॉयज, तो वो नहीं होगा. कंट्रीब्यूशन ऑफ एम्प्लॉयर, एम्प्लॉयज दिया है जानबूझकर कंफ्यूजन करने के लिए दिया है, उसको नहीं लेना है. दिया है कंट्रीब्यूशन ऑफ एम्प्लॉयर्स टू सोशल सिक्योरिटी, इसको लेना है. कंट्रीब्यूशन ऑफ एम्प्लॉयज नहीं है, कंट्रीब्यूशन ऑफ एम्प्लॉयर्स. वो सीओई निकालो, वेजेस एंड सैलरीज इन कैश दिया है, प्लस काइंड में वैल्यू ऑफ फ्री मेडिकल एड, मैं बार बार बोला काइंड में वैल्यू ऑफ फ्री मेडिकल एड, वैल्यू ऑफ फ्री एजुकेशन, वैल्यू ऑफ सब्सिडाइज्ड मील, वैल्यू ऑफ फ्री एकोमोडेशन, ये सब लेना है. तो यहाँ पर ओनली मेडिकल एड लेना है. और थर्ड वन, कंट्रीब्यूशन ऑफ एम्प्लॉयर्स टू सोशल सिक्योरिटी, ओके, इसको ऐड कर देना है. तो यहाँ पर बहुत कुछ चीज़ है, जो कंट्रीब्यूशन ऑफ एम्प्लॉयज है टू सोशल सिक्योरिटी वो नहीं है, वो सीओई का पार्ट नहीं है. कि कॉम्पेंसेशन टू इंजोर्ड एम्प्लॉयज फ्रॉम द इंश्योरेंस कंपनी वो भी नहीं है. इंजोर्ड एम्प्लॉयज वहाँ पर देता है कॉम्पेंसेशन टू इंजोर्ड एम्प्लॉयज फ्रॉम द इंश्योरेंस कंपनी, इंश्योरेंस मेड बाय द एम्प्लॉयर, इंश्योरेंस मेड बाय द एम्प्लॉयर. मगर वो जो इंश्योरेंस होता है हमारे इंजुरी से नहीं होता है, वो एक्चुअली रियली क्या होता है, जो इंश्योरेंस हमारे लिए एम्प्लॉयर करता है, हमारा कोई डेथ फेथ हो जाता है तो उसमें लमसम अमाउंट मिलता है. ओके, तो इट मीन्स इंश्योरेंस एम्प्लॉयर क्या है तो वो इंक्लूड होगा. तो वही चीज़ मैं यहाँ पर लिख दिया, कंट्रीब्यूशन ऑफ एम्प्लॉयज टू सोशल सिक्योरिटी इज द पार्ट ऑफ एम्प्लॉयज सैलरी. कंट्रीब्यूशन ऑफ एम्प्लॉयज टू सोशल सिक्योरिटी इज द पार्ट ऑफ हमारा सैलरी, हम जो कंट्रीब्यूट हम उसमें हम खुद LIC किया, लाइफ इंश्योरेंस किया, कि पोस्टल लाइफ इंश्योरेंस किया, हमारा वेजेस एंड सैलरी से किया. हम जो करेंगे वो नहीं होगा, जो हमारे लिए एम्प्लॉयर करेगा, जो हमारा मालिक करेगा वो इंक्लूड होगा. सो इट इज नॉट सेपरेटली इंक्लूडेड इन सीओई बिकॉज डबल काउंटिंग इज राइजिंग. बट एम्प्लॉयर्स कंट्रीब्यूशन टू सोशल सिक्योरिटी, जैसे पेंशन ऑन रिटायरमेंट, प्रोविडेंट फंड, ग्रेचुटी, इंश्योरेंस मेड बाय द एम्प्लॉयर, इंश्योरेंस मेड बाय द एम्प्लॉयर फॉर एम्प्लॉयज, हमारे लिए हमारा मालिक जो एम्प्लॉयर हमारे लिए इंश्योरेंस करेगा वो सब इंक्लूड होगा. ओके, सो मेरा वीडियो अच्छा लगा, इफ यू लाइक माई वीडियो देन प्लीज सब्सक्राइब मी. ओके, देन वेट फॉर द सेकेंड पार्ट ऑफ इनकम मेथड. ओके, देन इन द नेक्स्ट पार्ट आई विल डिस्कस द सेम इनकम मेथड सेकेंड पार्ट. ओके, सो प्लीज सब्सक्राइब मी, थैंक यू.